हेलो दोस्तों, सर्दी के दिनों में इन्फ्लुएंजा और सर्दी खांसी जुकाम की समस्या होना आम बात है। सर्दियों में सामान्य सर्दी होना, वायरल इन्फेक्शन और सर्दी खांसी जुकाम का होना, छींक आना, नाक का बंद होना या बहते रहना, गले में खराश होना, बुखार का आना, थकान महसूस होना कॉमन समस्या है। लेकिन अगर इस मौसम में इस तरह की समस्या लंबे समय तक रह जाए, जैसे हल्की बुखार का बना होना, सिर भारी या सर दर्द होते रहना, नाक बंद या बहते रहना, बदन दर्द और थकान महसूस होना, सूखी खांसी या बलगम वाली खांसी का होना। सर्दी के मौसम में सर्दी खांसी जुकाम से हर दूसरा व्यक्ति परेशान होता है। इस तरह की बीमारी से बचने का सबसे अच्छा तरीका है कि आप अपने इम्यूनिटी को मजबूत करें। अपने इम्यूनिटी को मजबूत और इस तरह की बीमारी से छुटकारा पाने के लिए इस होम्योपैथिक दवा का सेवन कीजिए। ओसिमम सैन क्यू की 20 गुना आधे कप पानी मिलाकर दिन में 3 बार लीजिए। इस तरह की इन्फॉर्मेटिव और हेल्थ से रिलेटेड जानकारी पाने के लिए हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, फेसबुक इंस्टाग्राम पेज को फॉलो करें, दोस्तों में शेयर करें।